दोस्तों ये छोटा बच्चा बीमार होता है और जब उसकी माँ उसके फीवर को चेक करती है तो वो बहुत ही ज्यादा होता है, जिसके बाद बच्चे की माँ बच्चे को दवाई खिलाकर अच्छे से सुला देती है। लेकिन तभी इस बच्चे के पापा आते हैं और उसे नीचे गिराकर खुद मजे से बैठकर टीवी देखने लगते हैं। जिसके बाद ये बच्चा वहाँ से जाकर अपने रूम में सो रहा होता है और तभी इस बच्चे को बहुत जोरों की प्यास लगती है और ये बच्चा अपने पापा से पानी के गिलास को मांगता है, तो वो इसे इग्नोर करके वहाँ से चले जाते हैं। और जब ये बच्चा खुद से पानी लेने के लिए जाता है तो इसके साथ जो होता है उसे देखकर तो आपके भी होश उड़ जाएंगे। लेकिन वो देखने से पहले इस वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब, और अगर आपको भी पानी पीना बहुत ही ज्यादा पसंद है तो कमेंट में जरूर लिखें। तो इधर फाइनली ये बच्चा बहुत ही मुश्किल से पानी के गिलास को लेकर पानी पी लेता है और वहीं पर आराम करने लगता है। और तभी इस बच्चे की माँ आकर बुखार चेक करती है तो कुछ ही देर में ये बच्चा बिल्कुल ठीक हो गया होता है।